ये हरामी बिल्ला बड़ा चोर होता है। आज इस मोटी दादी के आम चुरा लिए। दादी इसका बहुत पीछा करती है, लेकिन ये बिल्ला बहुत तेजी से भाग जाता है और फिर घर पर बैठकर पूरा आम निगल जाता है। इस हरामी बिल्ला का पेट नहीं भरता। ये फिर दूध की बोतल उठाकर भाग जाता है। चंदू चाचा इसका पीछा तो करता है, लेकिन मोटा पेट होने की वजह से पकड़ नहीं पाता। हरामी बिल्ला पूरी दूध की बोतल भी पी जाता है, लेकिन फिर भी पेट नहीं भरता। इस बार इसका शहद खाने का दिल करता है और मधुमक्खी के छत्ते को उंगली करता है। मधुमक्खियाँ इस बिल्ला की अकल ठिकाने लगा देती हैं और इसकी सारी हीरोपंती निकाल देती हैं। फिर बिल्ला कभी चोरी नहीं करता और रोने लगता है। इस बिल्ला के लिए कोई लाइक और सब्सक्राइब नहीं करता।